एक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। जी, मेरा नाम मोहम्मद सलीम है। मेरा आज टाइपिंग का पहला टेस्ट है। पहला टेस्ट है। सलीम बेटा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि कंप्यूटर को किसने इन्वेंट किया है? चार्ल्स बेबेज। चार्ल्स बेबेज ने। ठीक है जी, शाबाश। आप टाइप करना शुरू करें बेटा। शाबाश शाबाश। गुड जी, शाबाश सलीम, वेरी गुड। आपका स्कोर है जी 53। शाबाश। इस हिसाब से आपके नंबर पूरे आ रहे हैं। आपको भी 25 में से पूरे 25 नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश, थैंक यू।